अरे भैया बिल बनवा दियो, ये तो अभी साफ करा हमने। ठीक है मेरे भाई, एंजॉय करो, खाना एंजॉय करो आप। मजा आ गया भाई खाना खा के। अरे भैया बिल ले आइयो। ये भैया 1500 रुपए का बिल हो गया आपका। पेमेंट कैसे करोगे, कैश या यूपीआई? कार्ड मशीन ले आओ भाई अपनी। कार्ड मशीन ये नहीं तुम्हारे टेबल के नीचे पड़ी है, करो पेमेंट। ले तो भाई, इसमें 4 कार्ड है, अपनी पसंद का कोई भी एक कार्ड उठा ले। क्यों दोस्तों? मुझे अपनी दोस्ती का टाइम याद आ गया यार, जब हम भी दोस्त के होटल पे खाना खाने जाते थे ना, तो हम भी यही वाला गेम खेलते थे। लेकिन ये वो गेम नहीं है, सोच समझ के कार्ड उठाइयो, एक ही कार्ड में पैसे है बस। तुम एक काम करो, नीचे आके ना कैश करा देना, कार्ड मशीन चल नहीं रही। मैं लाना इसी से कर देता हूँ पेमेंट। अरे ये टूटी हुई है, टूटी हुई है, तुम नीचे आके कर देना, आ जाओ। कितना हरामी है ये। निकालो पैसे, निकालो 1500 रुपए